यार आज बड़ी हिचकी आ रही है। जरूर कोई याद कर रहा होगा। बहुत ज्यादा हिचकी होगी आज यार। पानी कम पिया होगा। याद आने पे हिचकी आती है, ऐसा होता ना तो जब बॉस को टीम की याद आती है मीटिंग के लिए, तब सारे ऑफिस को हिचकी नहीं आ रही होती। कभी सोचा अचानक ही हिचकी आती क्यों है और कब ये किसी बड़ी प्रॉब्लम का साइन हो सकती है? तो आज इसी के बारे में बात। खांसी आने पर कोई अपनी थ्योरी बताता है, छींक आने पर कोई अपनी थ्योरी बताता है। हिचकी के बारे में भी कई थ्योरीज है। मामा याद कर रहे होंगे, कोई खास फ्रेंड याद कर रहा होगा। बट वन क्वेश्चन, कि हिचकी वाला मिस्ड कॉल क्यों दे रहे हैं, सीधे कॉल क्यों नहीं कर लेते? बैक टू द पॉइंट। इस हिचकी की सारी कहानी शुरू होती है आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से और बात डायफ्राम की, जो आपकी लंग्स के बहुत पास होता है। जब ये डायफ्राम नीचे जाता है तो लंग्स नाक और मुंह के जरिए हवा अंदर खींचते हैं और जब यही डायफ्राम ऊपर जाता है तो हमारे लंग्स हवा बाहर निकालते हैं। हमारा दिमाग इस डायफ्राम के मूवमेंट के लिए सिग्नल भेजता है, लेकिन अगर इसमें डिसरप्शन आ जाए तो हिचकियों का सिलसिला शुरू हो सकता है। दरअसल दो चीजें होती हैं। जब आप सांस ले रहे होते हैं तो आपका डायफ्राम अचानक नीचे की ओर चला जाता है, खिंच जाता है और आप हवा ज्यादा अंदर ले लेते हो एकदम से। आपके वोकल कॉर्ड्स के बीच की जगह अचानक बंद हो जाती है ताकि और हवा अंदर ना आ सके, और इसलिए आती है वो हिक वाली साउंड, हिचकी। ज्ञान तो बड़ा दे रहे हो, ये बताओ ये होता क्यों है? हिचकी को लेकर कई थ्योरीज हैं। हिचकी के फिक्स डिफाइंड रीजंस तो नहीं, पर एक्सपर्ट्स के मुताबिक हिचकी को कुछ चीजें ट्रिगर कर सकती हैं। उनके बारे में बात करते हैं। जैसे कि आपने खाना ज्यादा खा लिया, जल्दी जल्दी खा लिया, कुछ बहुत ही ज्यादा ठंडा पी लिया, अल्कोहल, स्मोकिंग, ये सारी चीजें ट्रिगर कर सकती हैं। ब्लोटिंग इसका कारण है, अगर आपने कुछ मसालेदार खा लिया या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ले ली। और हिचकी तब भी आ सकती है जब बाहर का वेदर सडनली बदल जाए। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इमोशनल या फिर हाईली स्ट्रेसफुल सिचुएशंस भी हिकअप्स को ट्रिगर कर सकती है। अगर आप किसी तरह का शॉक लगा हो, सदमा लगा हो, तो भी हिचकी शुरू हो सकती है, क्योंकि ये आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम की नर्व्स को अफेक्ट करते हैं। ज्यादातर हिचकियां अपने आप ही बंद हो जाती हैं कुछ समय में, लेकिन अगर रिपीटेडली यानी लगातार ऐसे एपिसोड्स आ रहे हैं जब आपकी हिचकी बंद नहीं होती है, तो डॉक्टर से कॉन्टैक्ट कीजिए। मामला सीरियस भी हो सकता है। अगर वो परसिस्टेंट हो, अनयूजुअल हो, यानी कि पहले कभी ऐसा नहीं हो और लगातार बने हुए हैं, दे कैन बी हिडन साइन ऑफ हार्ट प्रॉब्लम। कई बार हार्ट डिजीज के कारण हो सकते हैं। अगर आपके हिकअप लगातार बने हुए हैं, सांस फूल रही है, छाती में भारीपन है, उल्टी सी सेंसेशन आ रहा है, फैमिली हिस्ट्री अगर आपकी हार्ट डिजीज की है या आप हार्ट पेशेंट खुद रहे हैं, तो इन सारे साइंस को अपना ध्यान के देना चाहिए। अब इसे रोके कैसे? वेल, इसका कोई डिफाइंड क्योर तो नहीं है, लेकिन आप कुछ बातों का ख्याल रख सकते हैं। बर्फ का पानी पी लीजिए, चीनी निगल लें, पानी से गरारे करें, गर्दन के पिछले हिस्से को थपथपाएं, सांस रोककर कागज के थैले में सांस छोड़ें, नींबू चबा लीजिए। बेसिकली जब आप नींबू चबाते हैं तो आप अपने आप को डिस्ट्रैक्ट ही कर रहे होते हैं। ऐसी बातों का ख्याल रखिएगा। हिचकी को रोकने के लिए अपने पोस्चर को भी चेंज कर सकते हैं। अरे वाह, बारिश तो रुक गई, पर मेरी हिचकी नहीं। आपने हिचकी रोकनी है ना, तो धीरे धीरे खाइए और ठंडे को अवॉइड कर सकें तो कीजिए।